दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा अर्जेंट वीडियो है। इम्पोर्टेंट वीडियो नहीं कहा गया है। अर्जेंट इसलिए कि मौसम में हो रहे बदलाव के कारण दिन ब दिन मरीजों की संख्या बढ़ती जा रही है, सर्दी, खांसी और बुखार की। इस वीडियो में हमने आपसे शेयर किए हैं ऐसे 3 क्लिनिकली ट्रायल और टेस्टेड फार्मूले जिसका इस्तेमाल करने पर आप घर पर ही बहुत ही जल्दी रिकवरी पाओगे सर्दी, खांसी और बुखार से। साथ में अगर आपकी कोई मेडिसिन चल रही है तो भी आप इन उपायों का अवलंबन जरूर कर सकते हो। आपकी रिकवरी बहुत ज़्यादा फास्टर हो जाएंगी। तो दोस्तों, जानते हैं इन 3 आसान आयुर्वेदिक फार्मूले का जिसके उपयोग से आपकी रिकवरी हो जाएंगी बहुत ही जल्दी। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल पर। मैं डॉक्टर प्रज्ञा युवराज मेश्राम आपको स्वस्थ, सेहतमंद और सुंदर रखने की श्रृंखला की हर कड़ी में जिस प्रकार का प्यार और सहयोग आपका हमें मिला है उसके लिए मैं और मेरी टीम की तरफ से मनपूर्वक धन्यवाद। शुरू करते हैं आज का टॉपिक। आज का टॉपिक बहुत ही ज़्यादा अर्जेंट टॉपिक है। जिस प्रकार भरी गर्मी में आ रही है बारिश और इस बारिश के कारण बैक्टीरिया और वायरस बहुत ज़्यादा मात्रा में पनप रहे हैं। यह वायरस और बैक्टीरिया हमारी बॉडी पर अटैक करके हमें कर रहे हैं बीमार। हमें हो रही है सर्दी, खांसी और बुखार। दोस्तों, हम सबसे बड़ी गलती करते हैं कि हम बुखार को अपना दुश्मन समझते हैं। हमें बुखार को अपना दुश्मन नहीं समझना चाहिए, वह हमारा सबसे बड़ा दोस्त है। जानते हैं कैसे? जब भी किसी टाइप का जब भी कोई इन्फेक्शन हमारी बॉडी पर अटैक करता है तो हमारी बॉडी अपने टेम्परेचर को बढ़ा देती है। इस टेम्परेचर को बढ़ाने के कारण वो वायरस और बैक्टीरिया किल हो जाता है और इसके लिए हमारी इम्यूनिटी सबसे अच्छी होनी चाहिए। और इस इम्यूनिटी को किस प्रकार बढ़ाया जाए बताया गया है इस वीडियो में। दोस्तों, आयुर्वेद में चरक संहिता में आचार्य चरक जी ने चिकित्सा स्थान में ज्वर के चिकित्सा में बताया है कि आपको अगर बुखार आ रहा है तो तुरंत कोई भी दवाई लेकर उसे ठीक नहीं करना चाहिए, क्योंकि इस तरह ठीक करने से वह ठीक तो हो जाएगा परंतु इससे हमारी धातुएं दूषित हो जाएंगी। यानी सिंपल भाषा में यह कहा जा सकता है कि बुखार के वक्त हमने मेडिसिन नहीं लेनी चाहिए। हमें हमारी बॉडी को बुखार के शुरुआती 3 दिन में हमने मेडिसिन नहीं लेना चाहिए। हमें हमारी बॉडी को खुद को रिकवरी के लिए वक्त देना चाहिए। अगर यह क्लिनिकली भी आचार्य चरक जी ने कही हुई यह बात क्लिनिकली भी प्रूवन हो चुकी है कि हमें शुरुआत के दिनों में कोई भी एंटीबायोटिक दवाई लेकर बुखार को कम नहीं करना चाहिए, क्योंकि बुखार के इन्फेक्शन के कारण उससे लड़ने के लिए वायरस के इन्फेक्शन के कारण उससे लड़ने के लिए हमारी बॉडी टेम्परेचर को इंक्रीज करती है और बनाती है एंटीबॉडीज़। यह एंटीबॉडीज़ हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि यह हमें आगे आने वाले इन्फेक्शन से बचाता है। इसलिए एंटीबॉडीज़ को बनने देना चाहिए। यानी हमें बुखार में कोई दवाई नहीं लेनी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, हमें बुखार में दवाई नहीं लेनी चाहिए। हमें बुखार में इन होम रेमेडीज़ का इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए। और हाँ, अगर आपकी कोई बुखार की दवाई शुरू है तो भी उसके साथ आप इसे ले सकते हो। आपकी रिकवरी बहुत ही जल्दी हो जाएगी। तो जानते हैं इन 3 आसान उपायों का जिससे आपका बुखार हो जाएगा बहुत ही जल्दी। आपके बुखार में आ जाएगी बहुत ही जल्दी रिकवरी। पहला आसान उपाय है, हमें लेना है कड़वा नीम। जी हाँ दोस्तों, कड़वा नीम। इसको हमें नीम की पत्तियों को निकाल देना है। हमें सिर्फ डंठल को लेना है। ऐसे 20 डंठल हमें लेना है और उसमें डालना है 4 काली मिर्च जो कि बहुत ही अच्छी एंटीबायोटिक है। इसे लेने के बाद हमें इसमें डालना है 2 लवंग जो कि काफ़ी अच्छे एंटीवायरल है। इन तीनों के मिश्रण को हमें खलबत्ते में कूट लेना है। कूटते वक्त थोड़ा थोड़ा पानी डालिए। लगभग आधा कप पानी हमें इसमें डालना है और इसे डाल के जो बुरादा बनता है उसे अच्छी तरह से कपड़े से छान लेना है। और यह जो रस बनता है आधा कप, इसे हमें पीना है। अगर दोस्तों आपके यहाँ खलबत्ता नहीं हो तो आपको इसे मिक्सर में बारीक कर सकते हो, परंतु इसके रिजल्ट में थोड़ी सी कमी आ जाएंगी। इसे आपको लेना है खाली पेट सवेरे और लेने के आधे घंटे बाद कंबल से ढक लेना है बॉडी को। जैसे ही आप यह करोगे आधे घंटे में आपका बुखार पूरी तरह चला जाएगा।
यह बहुत ही जल्दी बुखार को कम करता है। आयुर्वेद में कड़वे नीम को कहा गया है अरिष्ट, यानी बीमारियों का शत्रु। दोस्तों, दूसरे आसान होम रेमेडीज है। हमें लेना है गुड़वेल, गुड़ूची, जो आपको आसानी से किसी भी आयुर्वेदिक शॉप में मिल जाएंगी। इसे आपको पाउडर फॉर्म में नहीं लेना है। इसकी हमें 2 लकड़ियाँ लेनी है और इसे अच्छे से बारीक कर लेना है। अगर आपके यहाँ पर ताज़ा गुड़वेल हो तो और भी ज़्यादा अच्छा है। इसमें डालना है हमें 2 कप पानी और इसे लो टू मीडियम हीट पर पकाना है लगभग आधा होने तक के। आधा होने के बाद इसे छान लीजिए और इसे पीना है आपको सुबह, दोपहर और शाम को 1-1 कप। इस प्रकार हमें लेना है दिन में 3 कप। यह आपको 3 दिन तक के लेना है, जिससे आपकी बुखार की रिकवरी बहुत ही जल्दी हो जाएंगी। तीसरी आसान होम रेमेडीज है। अगर आपको सर्दी, खांसी, बुखार तीनों भी साथ में सता रहा है, तीसरी आसान होम रेमेडीज है। अगर आपको सर्दी, खांसी और बुखार तीनों भी तकलीफ दे रहे हैं तो आपको लेना है सिद्धामृत काढ़ा सुबह और शाम को, यानी आपको यूज़ करने हैं 2 पाउच। इसको लेते वक्त क्या क्या सावधानी रखनी चाहिए, इसके बारे में बताया गया है इन 3 वीडियो को। जिसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। इसे आप ज़रूर लीजिए। इसके कारण काफ़ी लोगों को फ़ायदा हुआ है। किसी भी टाइप के वायरल इन्फेक्शन से यह बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता है और साथ में बढ़ाता है हमारी इम्यूनिटी। अगर आपको सिर्फ इम्यूनिटी बढ़ानी है, उस पर्पज़ से लेना है, तो आपको सिर्फ यह 1 टाइम लेना पड़ता है 3 दिन तक के। परंतु अगर आपको इन्फेक्शन हो चुका है तो आपको इसे 2 टाइम लेना है। इसे किस प्रकार लेना है, बनाना है और इसके समय क्या परहेज करनी, इसके बारे में बताया गया है इन वीडियो में, जिसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। यह बहुत ही ज़्यादा अर्जेंट वीडियो है, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक की शेयर कीजिए, ताकि उन लोगों को बुखार से रिकवरी करने में हेल्प मिल सके और वो आपको दे सके एक बड़ा सा थैंक्स। उम्मीद करते हैं आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों, बुखार के बाद आ जाती है थकावट। इस थकावट को हम घर के ही आसान से उपाय से ठीक कर सकते हैं। उसके लिए इस वीडियो को क्लिक कीजिए। अगर आप जानना चाहते हो कि बुखार के बाद या किसी भी बीमारी के बाद आई हुई थकावट किस तरह ठीक करे, तो इसके लिए क्लिक कीजिए इस वीडियो को। इस वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए और हमारे साथ बने रहने के लिए आप सभी लोगों का मनपूर्वक धन्यवाद। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।